फ्रेंड्स माध्यम्स मामा चैनल को आपण स्वागत करुच्ची। आज आम गोटे छुआ गोटे टॉपिक करवा किंतु ता पूर्व आपन चैनल को सब्सक्राइब करा पड़ो, लाइक करा पड़ो, बहुत सारा शेयर करने पड़ो, साइड रे बेल आइकन को ऑन करने पड़ो। एबे चलते वीडियो को स्टार्ट करवा। आपन जानथिबे एबे तो ठंडा सीजन चलछि, जोटा कि विंटर सीजन चलछि। आ पिला मानकु काश ठंडा एगुड़ा तो लगातार लगी रहउथिबो, जोटा कि मो छुआ को हेतिला तो मु फ्रेश करछि। तो हेति पई आपन मानक सहित शेयर करिया चाहछु गोटे होम रेमेडी। कारण आपण माने भी जानथिबे जेतेबेले गोटे छुआ को ठंडा हो बा ज्वर हो बा काश हो बा अन्य कोनोसी प्रकार बीमारी हो, सेतेबेले बेसी परेशान घर रे माँ को होता है। कारण माँ को घर दायित्व नबार थाए, आ पिला माने दायित्व नबार थाए। आपण मैंने जाते जितेबाला पिला ठंडा ज्वर छिंक होता है, से पिला राति सारा शोई पारती, रुंधी हो जाती, नाकचुंटी हो जाए। पिला माँ मान बहुत हैरान करते, माँ मैंने बहुत परेशान था। ये सीजन जेहेतु हठात ठंडा पड़ जाऊँ, केतबेले पूरा पाग छाड़ी जाऊँ, केतबेले बहुत जोर कोहला पड़ुची। से माँ मैंने बहुत चिंतार था केमी मैं छुआ सुस्थ रौन कले बहुत जल्दी एथर रिलीफ मिल। आज मुझे विषय आप गोटे होम रेमेडी बतेबी। किंतु आपन को आ गोटे कथा कहबी, ठंडा एक होची जेतेबेले आपन छुआ को स्कार्फ लगातु, स्वेटर पिंधु, पादरे मोजा लगातु। आ देखिए जिते छुआटी ठंडा हो काशी काशी बांती करदे, किसी खाऊ भी नथिबो, काश लगातार रोथिबो, नाली पाटी जीभ लाल हो जाउथिबो, आखि मध्य लाल हो जाउथिबो, पिला राति सारा शोई पारन, तो बहुत रुंधेला भाया लगुथिबो। बहुत हैरान करती छुआ मैंने जितेबाला खाइबापी आ सिंघाणी एगुड़ा मेडिसिन पत्र न खाइबापी बहुत हैरान करती। से आपको गोटे होम रेमेडी बताऊँ जो बहुत जल्दी रिलीफ मिल। ए चलते स्टार्ट करवा। एमती गोटे पात्र नहीं ने, किसी सोरिष तेल देदेवे, कंचा सोरिष तेल जोटा भल सोरिष तेल आसूँ, से अल्प किसी रसुण देदेवे, कंचा रसुण 4-5 गुला देदेवे। ये से किसी क्लोव्स देदेवे, जोटा कि आम कहे लवंग से देदेले जब देहर किसी पेन थाए से रिलीफ करे। आप जानते रसुण बहुत गरम, सोरिष तेल बहुत गरम, झाड़ द्वारा सब एंटीऑक्सीडेंट बाहर करदे देहरु, बहुत जल्दी जल्दी देह को रिलीफ मिल जाए। आउ किसी कला जीरा पकईदेली, कला जीरा बहुत औषधीय गुण अच्छी। आटा जुआणी पकईली, जुआणीटा पकईला पिला जो सर्दी थाए देहरे से बहुत जल्दी शेष हो जाए। जहाँ जर थाए सब खत्म कर दे थाए। एवं गैस फ्लेम को ऑन करेंगे। आप हाई फ्लेम रे बसइबे नहीं, लो फ्लेम रे बसइबे, कहीं हाई फ्लेम रे बसले तेलटा जली जाए बहुत जल्दी, किसी फुटिक तार रस बाहर तेणुक आप स्लो रे बसईदेवे। किसी समय बसैला देखिए फुटिकी टकमक ब्राउन कलर हो गला, ये बंद करदे। ये देखो ब्राउन कलर हो गला, ये ऑफ करके ठंडा करने छाड़देवा। ठंडा होगला आपड़ कौन करेंगे, गोटे कंटेनर नहीं ने, यूज एंड थ्रो कंटेनर, अलग किसी ऑयल कंटेनर थी से रखिपारे, आप जो थे स्टोर करेंगे। मुझे गोटे कंटेनर नहीं थी, कहार साहाଯ୍य छाणिकी एमती रखीदे, जहाँकि मोर 15-20 दिन यहाँ चली जाए। आशा करुच्ची आपको यहाँ बहुत रिलीफ मिल। आ गोटे कथा कहूँ, आपण पाखे जो बेबी रफ थी, बेबी रफटा को आप छाती पादरे घसीबे, किंतु ये तेलटा को केबे भी छाती रे घसीबेनी। कौन सी तेल भी छुआर छाती रे घसीबे नहीं, जहाँकि कफ जमी जाए। आशा करुच्ची भिडियोटी आपको भल लगी। ये होम रेमेडी आप देखु, पादर तो निहाती घसीबे, हाथ पापुली निहाती घसीबे, पिठी घसीबे, आ नाकर पकेबे। नाकर पकेबा तार कौन होता है ना, छिंक द्वारा जहाँ सिंघाणी थाए, नाक भितर जहाँ जर्म थाए, मला थाए, सब बाहर को बाहरी आसी। कान में पकेबे, चाहिए अल्प गोटे टोपा नाही देदेवे। देलापर कहीं ठंडाटा बहुत जल्दी करता है, कारण नाही बटे कान पटे नाक बटे एयर जाए थंडा अंश जाकि छुआ को ठंडा